ये जो लंगड़ा आम है, ये लंगड़ा ही क्यों है? मतलब ये बहरा भी तो हो सकता था, काना आम भी हो सकता था, ये लंगड़ा ही क्यों है? एक तो ये आम जो है ये फलों का राजा है, RAJAA राजा, और ऊपर से लंगड़ा है। अबे राजा होने के बाद भी अगर तू अस्पताल में अपना इलाज नहीं करवा पाया तो कहां का फलों का राजा है भाई तू? कहां का? मैं कोई सरकारी हॉस्पिटल में करवा लेता, दिल्ली के सफदरजंग में। इसकी मौसी की ढोलकपुर के राजा से सेटिंग करवाऊं।